तो गाइस ये जो कंप्लीट पीसी बिल्ड है अंडर 1,75,000 रुपीज का एक बेस्ट गेमिंग पीसी बिल्ड है। तो अंकुश भाई इसमें हमने क्या क्या कंपोनेंट्स यूज किए? आज अपन ने इसमें यूज किया है Ryzen 7 की तरफ से आता है 9800X 3D प्रोसेसर, और इसमें अपन ने बोर्ड पेयर किया है X870 और Elite Wi-Fi 7 के साथ आता है। और इसमें अपन ने रैम यूज किया है 16x2 XPG की से आती है। और इसमें अपन ने 2TB Samsung 990 Pro यूज किया है। और इसमें ग्राफिक कार्ड के बारे में बात करें तो 7800XT यूज किया है। Deepcool की तरफ से DQ1000M 80+ गोल्ड फुल्ली मॉड्यूलर से आता है। और इसमें कूलर अपन ने यूज किया है Corsair की तरफ से H150 RG वाला कूलर। और इसमें कैबिनेट अपन ने यूज किया है Fogo Sports से आता है 4 RGB फैंस के साथ फुल 8 कैबिनेट। और इसका टोटल पीसी बिल्ड की कॉस्टिंग होती है 174,100 ऑल इंक्लूसिव ऑफ GST। तो गाइस अगर कोई कंप्लीट पीसी बिल्ड बाय करना रहेगा तो आप कल गेमिंग कंप्यूटर्स को जरूर कांटेक्ट कर सकते हो। अंकुश भाई का नंबर मैंने पिन कमेंट में दे दिया है।